हाय फ्रेंड, आपका स्वागत है बदलता हुआ बनारस में। मैं पवन कुमार, मेरे साथ प्रवेश मौर्य कैमरामैन मेरा। आज हम आपको बाबतपुर एयरपोर्ट से सारनाथ का सैर कराएंगे, जो कि रिंग रोड होते हुए जाएंगे, जो 22 किलोमीटर से लेकर 23 किलोमीटर के बीच में है। आप ज़रूर इस वीडियो को देखें और हमें कमेंट ज़रूर करिएगा कि कैसा लगा। और लाइक सब्सक्राइब, जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें। थैंक यू। ऐसे एक बार हम गिरा है भैया, ऐसे उड़ान मिला ने सड़क पे एक जगह हल्का पानी है। क्या वो साला रोके रहने। चलो ठीक है।